हाय दोस्तों, कैसे हो? आप लोगों के सामने फिर लेके आया हूँ नाहिदा टॉयज का वीडियो। यहाँ पे जितने करामात होंगे टॉयज के बीच में होंगे, ठीक ना। यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पर जानवर भी है, घोड़ा, कुत्ता, बिल्ली सब है। खिलौना में देख लीजिए, आप गाड़ी भी देख लीजिए। तो हम देखेंगे कि लोगों के भी ये जानवरों के बीच में लड़ाई किस तरह से होती है। टुजू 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 टुजू। पहला स्टार्ट करते हैं गाड़ी से। ओहो, ये देखिए, ये है जेसीबी। ये कहाँ से आया भैया? अच्छा, ये काम होता है, मोटू पतलू। चले हटाइए। अब ये देखिए गाड़ी का है, ये है जेसीबी। ये बॉकेट है। ऑल वर्क्स आर विथ compressor. Okay, it's due to compressor and it's called bucket. First of all, we carry that sand. Oh, just like this, and we load the sand on truck. देखिए, लगता है इसका ग्रीसिंग भी कराना पड़ेगा। बालू जाने के बाद हो सकता है इसका चक्का जाम हो जाए, ठीक है। और ये देखिए, ग्रीसिंग कराना पड़ेगा, नहीं चल पा रहा है इसमें। चलिए हटाइए जेसीबी। और इसका और क्या काम होता है? इसका एक और काम होता है, आप ये देखिए, इसको कहते हैं लोडर। लोडर, इसका लोडर का काम रहता है कि बहुत सी मिट्टी हो इस तरह से, तो लोडर का काम होता है उसे प्लेन करना, बराबर करना। इस तरह से वो प्लेन करती है, बराबर करती है। ये देखिए, देखिए हो गया ना। यह देखिए, ये है तोता, ठीक है। मिट्टू कटोरे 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 कटोरे। ये पैर में चक्का कहाँ से आ गया भैया? ये नया तोता है, नए जमाने का तोता है। मिट्टू कटोरे कटोरे। हाय नाहिदा, हाउ आर यू?